10-12 लोग लगे हुए हैं। हम्म। तो क्या तोड़ा जा रहा है अभी? अब तो जीना तोड़ा जा रहा है, ये पूरा टूटेगा। अच्छा। हम्म। कितना बचा है यहाँ पे भी काम? ये नहीं कह सकता कितने सर। दिन का बचा हुआ लगभग? अभी तो ऐसा समझ लो एक दिन तो लग ही जाएगा और इससे अलग। लगे हो सुबह से? हाँ। क्या चला रहा है उस समय? हेल्टी मशीन। मामला ये है, ये जो है ग्राम समाज की ज़मीन में बताते हैं इसको। इसमें जो हमने टाइम मांगा था 4-5 दिन का रास्ता तोड़ने के लिए, तो इस काम को हम जारी रख रहे हैं। अच्छा, कब से चल रहा है? ये 4-5 दिन हो गए। अच्छा। हाँ, जुमेरात के रोज से चल रहा है। आज कितने लोग लगे हैं? आज हैं 8-10 लोग हैं इस टाइम तो खैर। हम्म। हाँ। अच्छा, तो दीवार वगैरह तो टूट गई है? हाँ, ये टूट गई है और ऊपर चल रहा है काम। गेट वेट पे भी काम चल रहा है? हाँ, ये गेट वेट पे भी काम चल रहा है। काम जारी है, काम रुका नहीं है। तो आज कितने लोग लगे हैं 8-10 लोग हैं। कब तक चलेगा ये, कुछ जानकारी? इसका तो बड़ों को ही पता होगा हमारे। ठीक है। ये है, जब वादा किया तो तोड़ रहे हैं इसको, ऐसा नहीं है। कल बुलडोजर से तोड़ा गया? जी। आज जो लोग जो मजदूरी पे लगे हैं? जी जी, मजदूरी।